अबे यार ये क्या हो गया है, मेरे पीछे काफी ज्यादा कुत्ते पड़ चुके हैं। अबे छोड़ दो यार, कितनी बार तो काट लिया है और कितनी बार काटोगे, मैंने तो कुछ कहा भी नहीं है इनको, पागलों की तरह पड़ गया मेरे पीछे। एक काम करता हूँ, कूद जाता हूँ और ये रे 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 भाई यार, भाई साहब चलो भाई, कुत्तों से तो बच गया हूँ मैं। और मेरे पास टाइम बहुत कम है, जल्दी मेरे को 14 इंजेक्शन लगवाने पड़ेंगे, नहीं तो गंदे वाली बीमारी हो जाएगी। चलो बाइक तो मेरे को मिल चुकी है, जल्दी हॉस्पिटल चलते हैं। और बाइक भी चल रही मेरे पे तो। अरे भाई साहब ये क्या ही हो गया यार, मैं हॉस्पिटल जा ही रहा था, पर एक मिनट, ये कौन पड़ा है रास्ते में। चलो हेल्प करता हूँ मैं जल्दी से इसकी। मैं इसको लेके जा ही रहा था, पर ये बोल रहा है कि ये जादूगर है और हेल्प करने वालों की 2 विश पूरी करता है। अच्छा तो मेरी पहली विश है मेरे को जल्दी ठीक कर दो। अरे भाई साहब अच्छा तो मेरी दूसरी विश है कि मैं इसी गेम की बहुत बढ़िया लॉन्ग वीडियोस बनाता हूँ, पर उन्हें कोई सपोर्ट नहीं करता, उस पर मेरे लाइक्स और सब्सक्राइब बढ़वा दो। और इस वीडियो का लिंक कमेंट